चलो तुम्हारा तीन दवा लेके आए तो दिमाग खराब की हो। खांसी इतना आमा था फिर कान कहाँ गई? यहाँ खड़ा है यहाँ कहते चलो दवाई आना है। चलो कहाँ गए हैं? चलो दवाई लेके आओ तो। कब है? चलो ये खोखी इनके यहाँ से बहुत दिमाग खराब की है। बैठो फिर पता नहीं कहाँ गई। अरे चल अरे हो मैं क्या करते बाटी भैया चलो बैठो। अरे पप्पा फिर पता नहीं कहाँ गई। अरे हुआ क्या सूता बाटा हुआ है पकड़ के लेकर दिमाग खराब की यहाँ कहीं तो तुम्हें दम नहीं आने के वही हर हाथ कूदा। अरे अब की सीधे घूमत बाटे पकड़ के लेके आओ जल्दी से भैया। हम तो यहाँ सब तबाह हो गए हैं। चलो तुम सुइए लगो। अरे भैया कहाँ गए? ये बातें आई है पकड़ो जल्दी लेके हम तो तबाह हो गए हैं भैया। इन्हें लेके जाओ डॉक्टर में सुइए लगो। उठो। अब कहाँ गए भैया? हमारा तो दिमाग खराब हो गया। हम लेके जाओ नहीं मन है डॉक्टरी में। हुए देखो हुए और देखो वो बानर भइल बाटे। अरे बाप हम तो तबाह हो गए हैं। बनरवन खानी हर बार चढ़ा था। उतरबो उधर जल्दी से। अब कहाँ गए भैया? हम तो तबाह हो गए। छतप तो नहीं चला गए? नहीं देखा। कहाँ गए भैया? हाउ देखो मोटरसाइकिलिया पे रसरी लेके आओ बात नहीं तो ऐसे खांस के चला जाइए कहूँ। कौन दे तू? वक्त हम जावे नहीं वक्त वो दवाई है ना। हम तो ये आदमी से एकदम कचाए गए हैं ना। रात भर ढर ढर के यहाँ कहे तो चलो दवाई ले आओ तो पता नहीं कहाँ बनरवन खानी हार बाजा था। और देखो वहां जाके पहुंचा है तब के बहा दिया है एकदम से। तबाह हो गया ना। वो देखो फिर भाग गई छाता पे। रुक जाओ।